अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम बोस्तान है और आप देख रहे हैं मैं यूट्यूब चैनल हंटिंग एंड शूटिंग स्किल्स दोस्तों हाजिर हैं जी एक और वीडियो के साथ और आज हम कंपेयर करने लगे हैं जी अपने एम एच एफ पैलेट्स को जिनको पिछली बार जो है हमने चेक किया था लेकिन उनका रिजल्ट जो है वो मेरे सही रेफल को होल्ड ना करने की वजह से रिजल्ट ठीक थोड़ा सा नहीं आया था तो आज जो है हम कोशिश करेंगे कि फिफ्टी यार्ड पे तीन चार पैलेट्स हैं मेरे पास मेरे पास हैं जी ओरिजिनल वाले जी एस पी उसके बाद एम एच एफ के जी और राना नज़ीर साहब के बने हुए जे एस बी पहले जो है वो है ओरिजिनल जे एस बी वो मैं आपको दिखा देता हूँ डब्बी उसकी ये दोस्तों उनकी डब्बी है ओरिजिनल वाले जे एस बी उसके बाद जो है मेरे पास जो दूसरे पैलेट्स हैं वो हैं जी एम एच एफ एयर पाल्स जिनकी पिछली बार जो है हमने वीडियो भी बनाई थी और इनकी अनबॉक्सिंग भी आपके सामने की थी तो गैमो के ये है जी गैमो प्रो मैगनम पेनिट्रेशन ये हैं जी पंद्रह इशारिया बयालीस ग्रेन के ये पैलेट्स हैं और इनको भी चेक करेंगे और आपको रिजल्ट जो है उसका दिखाएंगे कि वो सामने दोस्तों हमने लगाया हुआ है वो सामने वहाँ पे वहाँ पे हमने अपना टारगेट लगाया हुआ है और मज़ीद जो है मैं अपना कैम जो है वो सेट करता हूँ तो वो भी उसकी वीडियो भी जो है अंदर से भी आपको आता रहेगा तो जी दोस्तों तो हमारे पास जो है ओरिजिनल जी एस बी अभी और इसको हम शूट करने लगे हैं जी फिफ्टी यार्ड पे तो फिफ्टी यार्ड पे इसका ग्रुप लेते हैं सबसे पहले जो है वो मैं चेक करने लगा हूँ जी जे एस बी जो ओरिजिनल वाले हैं और इनको चेक करेंगे फिफ्टी यार्ड पे इनका ग्रुप लेते हैं और उसके बाद जो है फिर नेक्स्ट जो है पैलेट है उसका लेंगे ये कंपेरिजन वीडियो है दोस्तों एम एच एफ पैलेट के साथ कंपेयर करने लगे हैं जी हम तीन चार पैलेट हैं उनको तो मैं आपको बताता हूँ कि ये अठारह शरिया तेरह ग्रीन का ये पैलेट है दोस्तों और ये ओरिजिनल वाला जीएसबी है तो अभी जो है चेक करते हैं जी तो फर्स्ट शॉट हो गया दोस्तों दूसरी शॉट देते हैं जी दोस्तों पांच शार्टे जो है हमने ले लिए हैं और ये हमने ग्रुप लिया है फिफ्टी यार्ड पे जो ओरिजिनल वाले जीएसबी हैं उनका तो अभी जो है दोस्तों वो लेते हैं जी जो राना नजीर साहब ने बनाए हैं जी पैलेट्स और वो हैं जी ये वाले एग्जैक्ट जम्मो हैवी इनका ही नाम है और ये हैं जी अठारह तेरह ग्रेन के फर्स्ट शार्ट लेते हैं दोस्तों जी दोस्तों तो दूसरा जो पलेट्स हैं वो भी हमने कर लिए हैं जी तो अभी जो है हम करने लगे हैं जी डेमो प्रो मैगनम कंपटीशन ये हैं जी पंद्रह इशारिया बयालीस ग्रेन के इनको जो है हम टेस्ट करने लगे हैं फिफ्टी यार्ड पे और मेरा सांस काफी फूला हुआ है क्योंकि मैंने जो है अभी हवा भरी है दोबारा तो चेक करते हैं जी पेलेट ऑलरेडी लोड है दोस्तों अभी जो है हम चेक करते हैं जी एक और बात दोस्तों के गन मैंने ज़ीरो नहीं की जब गन ज़ीरो करने लगेंगे तो फिर टाइम ज़्यादा लग जाएगा इसलिए मैंने जल्दी जल्दी जो है वो शूटिंग शुरू कर दी थी तो ज़ीरो करके भी आपको कभी ग्रुप दिखाएंगे इसके लेकिन अभी मैंने ज़ीरो नहीं कही जस्ट हमने ग्रुप लेना है और ग्रुप में जो है हमें क्लियर हो जाएगा कि ये जो है किधर लग रहे हैं अच्छे हमारे तो शॉट लेते हैं जी फर्स्ट वाली जी दोस्तों तो फर्स्ट शॉट हो गई है और अभी है जी दूसरी शॉट टू शॉट्स हो गई दोस्तों थर्ड शॉट भी हो गई है दोस्तों फोर शॉट्स हो चुकी शॉट हो पाँच और तीन छोड़ के आठ हो जाएंगी ये टोटल तो आठ शार्ट जो है हम अपनी कंप्लीट कर लेते हैं सॉरी के मैं कैमरा जो है वो ऑन करना भूल गया था तो ऐसे ही मैंने जो है शूटिंग कर दी है अभी दोबारा जो है चेक करते हैं तो जी दोस्तों तो शार्ट जो हमने ले रही है और रिजल्ट आपको दिखाते हैं जी दोस्तों रिजल्ट जो है हमारे पास आ गए हैं जी और सबसे पहले जो हमने जो, जो ग्रुप लिया था वो था जी ये वाला जे एस बी औरिजिनल का और ये दोस्तों मैंने मेजर किया है तो ये है जी अच्छा मैं एक और बात आपको बता दूंगा रेफर मैंने जीरो नहीं की थी दोस्तों पचास यार्ड पे भी हम शार्ट यहाँ ले रहे थे और लग वो यहाँ पे रहे थे तो हमने फिर यहाँ से ही इनको मयर कर लिया है और यहाँ पे भी दूसरी शार्ट मैंने यहाँ ली थी ठीक हो गया जी और जे एस बी पाक मेट जाए उनकी और वो यहाँ पे लगे हैं छरे तो फिलहाल जो है वो इसको मयर करते हैं दोस्तों ये जो हमने शार्ट ली थी ये आप देख सकते हैं ये सवा इंच में इनका ग्रुप है अगर इनको आप सेंटर टू सेंटर कंपेयर करेंगे तो ये सवा इंच का ग्रुप है ये थोड़ा सा फ्लायर है और ये चार जो छरे हैं वो तकरीबन तो एक इंच से भी कम फासले में लगे हैं एक दो तीन और चार ये जो चार छरे हैं ये बहुत ही कम फासले पे लगे हैं और एक थोड़ा सा फ्लायर है अगर इसको भी काउंट करें तो सवा इंज का ग्रुप बनता है फिफ्टी यार्ड पे ओरिजिनल वाले जी एस बी और पाक मेड जी एस बी का अगर देखा जाए दोस्तों तो वो ग्रुप है यहाँ पे हमने लिया है ये हैं जी राना नजीर साहब के बने हुए जो पैलेट्स हैं वो वाले और इनको अगर काउंट करें तो ये तकरीबन बनता है जी डेढ़ इंच ये ग्रुप बनता है और चार ग्रुप चार छरों का और अगर पांचवा भी हम काउंट करें तो ये तकरीबन बन जाता है सवा दो इंच का तो ये सवा दो इंच का ग्रुप है जी एस बी जो रामा न तो उसके बाद हमने लिया है जी गैमो के छरों का तो गैमो प्रोमैगनिम बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट रहा है इनका भी ये भी हमने लिया था पांच छरों का ग्रुप दोस्तों और ये जो लगे हैं चार छरे ये तो समझो कि ये एक उंगली रखें तो उसके नीचे छुप जाते हैं ठीक है जी और जो लगा है सॉरी जो तीन छरे लगे हैं दोस्तों वो एक न्यूजिक के नीचे छुप जाते हैं जो चौथा छरा है वो यहाँ पे लगा है और पांचवा यहाँ पे लगा हुआ है तो ये थोड़ा सा ग्रुप खुल गया है मेरे ख्याल में और ये गलती हो सकती है मेरी भी और राइफल की भी थोड़ी बहुत जो है वो गलती हो सकती है तो उसके बाद जो है हमने चकिए हैं दोस्तों एम एच एफ एयरपाल कमाल का रिजल्ट है दोस्तों इनका हमने लिए थी जी आठ शार्ट और आठ शार्ट में दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये इनका ग्रुप है एक दो तीन और चार छरे यहाँ पे लगे हैं पांच और छ छह ये हो गए और दो ये फ्लायर आप काउंट कर लें ये जो है ये पहले का लगा हुआ छरा है तो ये आप फ्लायर आप काउंट कर सकते हैं ये छरे में थोड़ी बहुत जो है वो टेढ़ा मेढ़ा होने की वजह से हो सकता है तो इनको आप अगर कंपेयर करें तो ये पूरा एक इंच का ग्रोप है दोस्तों ये पूरा एक इंच का ग्रोप है और बहुत ही जबरदस्त जो है ये ग्रोप आया है अगर इन दो छरों को भी काउंट कर लें तो ये तकरीबन बनता है डेढ़ इंच का ग्रोप और पचास यार्ड पे डेढ़ इंच का ग्रोप बहुत ही जबरदस्त और अच्छा है और मेरे अकॉर्डिंग जो है वो ये चर जो है आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं हम ये सस्ता भी है ये अट्ठारह शहर यह ग्रेन का पलेट है और बेहतरीन जो है ये परफॉर्म करता है फिफ्टी यार्ड पे तो ये सस्ते और पाकिस्तान मेड जबरदस्त पलट्स हैं और पिछली वीडियो एक वीडियो में मैंने आपसे अर्ज की भी थी कि हमें पाकिस्तानी चीज़ों को प्रमोट करना भी चाहिए और कर भी रहे हैं क्योंकि हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बजता अगर जे वाले लेते हैं तो वो बहुत महंगे हैं और हर जो है वो डीलर जो है वो अपनी मर्जी के जो है रेट वो लगाता है इनके तो जबरदस्त पैलेट्स हैं एम एच एफ एयर पल्स इनके ऊपर आप जो है वो ट्रस्ट कर सकते हैं तो अगली वीडियो दोस्तों बनाएंगे और उसमें जो है वो हंड्रेड यार्ड पे इसको चेक करेंगे और उसकी वीडियो जो है मैं करीब जो है कल परसों तक अपलोड कर दूँगा तो मुझे दीजिए इजाज़त मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद